Hello students, today we are going to study some important points or some important questions regarding your chapter negotiable instrument. Okay, अभी तक हमने देखा various types of negotiable instruments, check, bills of exchange, types of bills of exchange, promissory note, dishonor of the negotiable instrument. अभी हम लोग देखेंगे कुछ extra और कुछ important points which are very essential and very very important from the point of view of your board exam. Okay. Let's start with first question. Who can cross the check? अभी हमने देखा था What is the mean by crossing? The crossing means drawing two parallel lines on the face of the check with or without words and company and negotiable, not negotiable. Okay? जब आप लोग दो parallel lines check पे draw करोगे with or without words and company or not negotiable, is known as the crossing of check. Okay? अभी ये check cross कौन कर सकता है या who has a right to cross the check? Okay? So, three persons, the person drawer, the person who draws the check, The person ने check draw किया है या check बनाया है, holder. What is the mean by holder? हमने holder and holder in due course देखा था. What is the mean by holder? Holder is a person who has a possession of negotiable instrument, जिसके पास actual possession है, plus who has right to receive the amount. Okay, जिसके पास possession है plus जिसके पास right है to receive the amount, हो जाएगा holder. And third is endorser. Endorser, the person who transfer the negotiable instrument to the third party. जब third party को तुम लोग negotiable instrument transfer करती हो जाएगा endorsement, और जो person transfer करता है वो होता है endorser. Okay, the three person is commonly known as any bona fide holder. Okay, bona fide holder. So, any bona fide holder can cross the check. इन दिनों में से कोई भी अगर एक person है, वो क्या कर सकता है? Check cross कर सकता है. So, अगर question paper में पूछा गया है, who can cross the check? You cannot write only drawer or only holder. You have to write any bona fide holder who can cross the check. Okay? Second point, or second question is, who can open or cancel the crossing? Open or cancel. Okay? It means, who can change your check from cross check to the bearer check. Okay, bearer check जिसपे कोई भी crossing नहीं होता, which can easily encash at the counter of the bank. And cross check means the amount is directly transferred to the account. Okay, तो जो cross किया हुआ है, वो cross cancel कौन कर सकता? Open कौन कर सकता? और ये cross check can be transferred to the bearer check. कौन कर सकता है? Only drawer. ठीक है? हमने देखा who can cross the check? एनी बोना फाइड होल्डर, उसमें होल्डर भी आएगा, एंडोसर भी आएगा और ड्रॉवर भी आएगा. बट इन केस ऑफ कैंसल क्रॉसिंग, सिर्फ ड्रॉवर हैज राइट टू कैंसल द क्रॉसिंग, नॉट होल्डर, नॉट एंडोसर. जब तक ड्रॉवर कैंसल नहीं करेगा, योर क्रॉस चेक कैन नॉट बी कैंसल्ड, और योर क्रॉस चेक कैन नॉट बी ट्रांसफर टू द बैरर चेक. ओके, नेक्स्ट इज पर्पज ऑफ क्रॉस. व्हाट इज द पर्पज ऑफ क्रॉसिंग? क्या हो सकता है? The main purpose to cross the check is safety of the check. Okay, main point क्या है? Safety. What is the safety? It means अगर आपका cross check है, तो cross check क्या होगा? In cash नहीं होगा. In case वो check lost हो गया या misplaced हो गया, your amount is directly transferred to the account. Okay, amount directly transfer होने वाले account में. So कोई किसी को भी अगर check मिल भी गया या कुछ problem भी आ गया, वो in cash नहीं होगा. It cannot encash at the counter of the bank. वो in cash नहीं होगा, क्योंकि उसका अमाउंट डायरेक्टली आपके अकाउंट में ही ट्रांसफर होने वाला है. सो चेक क्या किया जाता है? क्रॉस किया जाता है. सो द मेन पर्पस टू क्रॉस द चेक इज सेफ्टी ऑफ द चेक. चेक की सेफ्टी रखनी है, इसलिए चेक क्या किया जाएगा? क्रॉस किया जाएगा. क्लियर है? हु कैन क्रॉस द चेक, हु कैन कैंसल द क्रॉसिंग एंड पर्पस ऑफ क्रॉस चेक. ठीक है, दिस आर वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट एंड वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कैन आस्क फॉर द 1 मार्क्स. ओके, इन द बोर्ड एग्जाम. नेक्स्ट इज ड्रॉई इन केस ऑफ मेल. ड्रॉई पता है? इन केस ऑफ बिल्स ऑफ एक्सचेंज, हु इज अ ड्रॉइंग? द पर्सन ऑन हुम द बिल इज ड्रॉ. जिस पर्सन के ऊपर बिल ड्रॉ किया जाता है, इज नोन एज अ ड्रॉई. अभी ना ड्रॉई इन केस ऑफ मेल, ड्रॉई तो है बट इन केस ऑफ मेल, ठीक, कोई अर्जेंसी है, कोई प्रॉब्लम है, कोई कुछ नीड है, उस केस में क्या किया जाता है? बिल्स ऑफ एक्सचेंज में एडिशनल पर्सन का नाम लिखा जाता है. ठीक है, ड्रॉई क्या करता है? एक और पर्सन का, उसके फ्रेंड का या एक और एजेंट का एक नाम क्या करता है? ऐड कर. ठीक है,
एडिशनल पर्सन को क्या बोलते हैं, ड्रॉई इन केस ऑफ नीड, मतलब ये ड्रॉई, ये एडिशनल पर्सन और ये एडिशनल ड्रॉई क्या करेगा एनी अर्जेंसी में, एनी नीड में, और इन केस ऑफ डिफॉल्ट बाय मेन ड्रॉई वो क्या करेगा, बिल एक्सेप्ट भी करेगा और वो बिल का पेमेंट भी करेगा. ओके, व्हाइल मेकिंग द बिल्स ऑफ एक्सचेंज इफ द ड्रॉई एड्स वन मोर नेम ऑफ अ पर्सन, वन मोर नेम ऑफ अ पर्सन विद हिम एज अ ड्रॉई. ठीक है, उसका मेन नाम है पर उसके साथ एक एडिशनल नाम दिया जाएगा. द एडिशनल पर्सन नोन एज अ ड्रॉई इन केस ऑफ नीड, वो एडिशनल पर्सन को क्या बोलोगे तुम लोग, ड्रॉई इन केस ऑफ नीड. ओके, एडिशनल ड्रॉई इज रिस्पॉन्सिबल फॉर एक्सेप्टेंस इन मेकिंग द पेमेंट इन केस ऑफ डिफॉल्ट बाय मेन ड्रॉई. अगर मेन ड्रॉई ने डिफॉल्ट किया मीन्स उसने एक्सेप्ट नहीं किया या उसने पेमेंट नहीं किया, तो हु इज रिस्पॉन्सिबल, द एडिशनल ड्रॉई इज रिस्पॉन्सिबल. सो द नेम इज, सो द फ्रेज नेम इज ड्रॉई इन केस ऑफ नीड. अगर नीड है तो एक एडिशनल ड्रॉई का नाम लिखा जाएगा, वो पर्सन को बोलेंगे ड्रॉइंग इन केस ऑफ नीड. ओके, नेक्स्ट ग्रेस डेज. What is the meaning by grace? Grace is the extra days. Okay? After the maturity date, 3 extra days are granted to pay dues. These extra 3 days known as the grace days. Okay? After the maturity date, it means अगर bills of exchange. Okay? The one thing is the grace day is only applicable for bills of exchange. सिर्फ bills of exchange को ही grace days applicable है. Not for the promissory note, not for the check. Okay? इनकेस फिल इन द ब्लैंक्स में पूछा गया बोर्ड एग्जाम में, फिल इन द ब्लैंक्स में अगर क्वेश्चन आता है, ग्रेस डेज इज एप्लीकेबल टू ओनली फॉर बिल्स ऑफ एक्सचेंज. ओके, ये ध्यान रखना है, सिर्फ बिल्स ऑफ एक्सचेंज को ही ग्रेस डेज ऐड होते. ग्रेस डेज का क्वेश्चन कंपलसरी आता है और प्लस उसका प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी आता है, नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग वो देखेंगे. ग्रेस डेज इज ओनली एप्लीकेबल फॉर बिल्स ऑफ एक्सचेंज. ओके, फॉर एग्जाम्पल बिल्स ऑफ एक्सचेंज की मैच्योरिटी है आपकी आफ्टर द 3 मंथ और आफ्टर 6 मंथ. ओके, 6 मंथ जब कंप्लीट होते हैं, आफ्टर दैट 3 एक्स्ट्रा डेज आर अलाउड टू द ड्रॉइंग टू पे हिज पेमेंट, टू पे हिज ड्यूज. तो जो 3 एक्स्ट्रा डेज है, दीज एक्स्ट्रा डेज आर नोन एज अ ग्रेस डेज. ओके, जो थर्ड डे आपका आता है, वो थर्ड डे अगर इन केस वो थर्ड डे आपका पब्लिक हॉलीडे आए, ठीक, पब्लिक हॉलीडे मीन 15 अगस्त, 26 जनवरी, 1 मे. ओके, अगर पब्लिक हॉलीडेज आता है तो क्या काउंट होगा, योर प्रीसीडिंग डे इज विल बी काउंट एज द ड्यू डेट. ठीक है, जो थर्ड डे है आपका, फर्स्ट 3 डेज जो आपको काउंट किए जाएंगे आफ्टर द मैच्योरिटी, अगर आपका थर्ड डे पब्लिक हॉलीडे आता है तो कौन सा डे काउंट किया जाएगा, प्रीसीडिंग डे काउंट किया जाएगा, दैट मीन्स प्रीवियस डे काउंट किया जाएगा. ठीक है, इन केस ऑफ सडन हॉलीडे, ठीक है, आपका जो थर्ड डे है तो सडन हॉलीडे आता है. व्हाट इज द मीनिंग बाय सडन हॉलीडे, इट मीन्स गवर्नमेंट ने सडनली हॉलीडे डिक्लेयर किया. ठीक है, आप लोग अभी देख रहे हैं COVID-19 सडनली हॉलीडे डिक्लेयर हुआ, थर्ड डे अगर आपका सडन हॉलीडे आता है तो कौन सा डे कंसिडर किया जाएगा, नेक्स्ट डे कंसिडर किया जाएगा. इन केस ऑफ संडे, अगर आपका जो थर्ड डे है वो संडे आया तो क्या किया जाएगा, योर प्रीसीडिंग डे, दैट मीन्स सैटरडे विल काउंट एज योर ड्यू डे. ओके, दिस इज वन एग्जाम्पल और दिस इज अ वर्किंग ऑफ योर बिल्स ऑफ एक्सचेंज विद ग्रेस डेज. ओके, क्वेश्चन पूछा जाएगा, बिल डेटेड ऑन 12 मई 2019, पेबल 3 मंथ्स आफ्टर अ डेट. ओके, आप कैसे वर्किंग करोगे इसका, डेट ऑफ अ बिल 12 मई 2019, मई 5th मंथ आता है, प्लस पीरियड, कितने मंथ का पीरियड है यहाँ पे, 3 मंथ्स. ओके, व्हाट विल बी द डेट ऑफ मैच्योरिटी, 12th मई से आप 3 मंथ्स काउंट करोगे, 12th मई टू 12th जून फर्स्ट, 12th जून टू 12th जुलाई और 12th जुलाई टू 12th अगस्त. ओके, योर डेट ऑफ द मैच्योरिटी विल बी 12 अगस्त 2019. ओके, प्लस ग्रेस डेज, कितने ग्रेस डेज होते हैं, 3 ग्रेस डेज. ओके, आप लोग काउंट करोगे 12 प्लस 3 15, योर ड्यू डेट विल बी 15 अगस्त 2019. दिस इज योर बेसिक आंसर, ये आपका आंसर आ गया, ड्यू डेट क्या आएगा, 15 अगस्त 2019. आने के बाद आपको यहाँ पे नीचे एक नोट लिखना है, नोट 15 अगस्त इज अ नेशनल हॉलीडे. ओके, 15 अगस्त नेशनल हॉलीडे, सो द ड्यू डेट विल बी योर नेक्स्ट ईयर प्रीसीडिंग डे, योर ड्यू डेट विल बी प्रीसीडिंग डे. इन केस ऑफ पब्लिक हॉलीडे, प्रीसीडिंग डे इज योर ड्यू डेट. ओके, तो यहाँ पे पब्लिक हॉलीडे आया और नेशनल हॉलीडे आया, तो ड्यू डेट विल बी 14 अगस्त 2019. इज दैट क्लियर, ये वर्किंग आएगा आपको फॉर 3 मार्क्स और 5 मार्क्स इन द बोर्ड एग्जाम इन सेक्शन बी. आपको ये वर्किंग करना है, ठीक है, और इसके लिए ये आपका ग्रेस डेज,
प्लस ड्यू डेट का इन केस ऑफ पब्लिक हॉलीडे प्रीसीडिंग डे, इन केस ऑफ सडन हॉलीडे नेक्स्ट डे, और इन केस ऑफ संडे सैटरडे. क्लियर? द नेक्स्ट पॉइंट इज रेफर टू ड्रॉवर. क्या पॉइंट है हमारा? रेफर टू ड्रॉवर. नाउ दिस कंसेप्ट इज रिगार्डिंग योर चेक, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट टाइप. ओके, व्हेन अ चेक गेट डिसऑनर्ड, बैंकर यूज दिस फ्रेज दैट मीन्स कस्टमर, दैट मीन्स पे. ओके, हम लोग पे के सामने नाम लिखते हैं पेई का, दैट मीन्स कस्टमर, जिसको हम लोग पे करने वाले. शुड कंसर्न विद द ड्रॉवर, ड्रॉवर मीन्स जो चेक बनाता है, हु ड्रॉज द चेक, रिगार्डिंग द पेमेंट. इट इज यूज ओनली, इट इज यूज यूजली व्हेन द चेक डिसऑनर्ड ड्यू टू द इनसफिशियंट फंड इन द अकाउंट. ओके, नाउ रेफर टू ड्रॉवर. इन केस एक चेक मैं ड्रॉवर हूँ, एक चेक मैंने किसी पर्सन को दिया, उस पर्सन ने वो चेक क्या किया, बैंक में डिपॉजिट किया, और वो चेक क्या हो गया, डिसऑनर्ड हो गया. ओके, बैंक क्या करेगा, बैंक क्या करता है, आफ्टर द डिसऑनर बैंक एक स्लिप अटैच करता है विद योर चेक, और वो स्लिप पे लिखा होता है रेफर टू ड्रॉवर. एक नीचे एक फ्रेज लिखी रहती है, वो फ्रेज को बोलते हैं रेफर टू ड्रॉवर. इट मीन्स नाउ एज अ पे, एज अ कस्टमर, यू शुड कंसल्ट और यू शुड रेफर विद योर ड्रॉवर दैट you will get payment in cash or in another check, anything. Okay? Means bank will not responsible for your any loss. अभी बैंक का रोल खत्म हो गया, अभी तुम लोग क्या करो, तुम्हारे ड्रॉवर से कंसल्ट करो, तुम्हें पेमेंट कैश में मिलेगा, चेक में मिलेगा, और जो कुछ भी है. ओके, उसको क्या बोला जाएगा, रेफर टू ड्रॉवर, मीन्स यू शुड रेफर टू योर ड्रॉवर रिगार्डिंग योर पेमेंट. ओके, मोस्टली दिस कंसेप्ट और दिस फ्रेज इज यूज ओनली व्हेन द चेक इज डिसऑनर्ड ड्यू टू द इनसफिशियंट फंड इन द अकाउंट. अगर ड्रॉवर के अकाउंट में इनसफिशियंट फंड है, तभी बैंक क्या करेगी, वो जो पेपर अटैच किया जाएगा, वो पेपर पे रेफर टू ड्रॉवर ये लिखेगी. ओके, मोस्टली इन केस ऑफ इनसफिशियंट ऑफ फंड प्लस व्हेन ड्रॉवर सिग्नेचर इज रॉ और इज ड्रॉवर सिग्नेचर इज मिसिंग. ओके, दिस कंसेप्ट इज यूज फॉर व्हेन द चेक गेट डिसऑनर्ड. ओके, समझना है. अभी हम लोग क्या करेंगे, रिवाइज करेंगे. This who can cross the check, ध्यान में रखना है, any bona fide holder can cross the check. Check cross करने के लिए कोई भी cross कर सकता है, bona fide holder. But check cancel, जब crossing cancel करना है तो कौन करेगा, only drawer can cancel the crossing. Okay, next purpose of crossing, the main purpose is safety, because in case of cross check amount directly transfer to the account of holder. Okay, next drawing case of name, when one the additional drawee or additional person's name is written in the bills of exchange is known as a drawee in case of name, and that extra person or that additional drawee is responsible for acceptance and making the payment of the bills of exchange. Okay, next grace days, the 3 extra days after the maturity period is known as a grace days. Okay, in case of public holidays, preceding day. In case of sudden holiday, next day. And in case of Sunday, preceding day, that means Saturday. Okay? And the last point is refer to drawer. Refer to drawer, ये concept कौन सी case में आता है? Check concept, check की case में आता है. In case check get dishonored, banker use this phrase when the drawer has insufficient fund his account. That means customer should refer or customer should consult with the drawer regarding their payment. इसके बाद customer क्या करेगा? ड्रॉवर को कंसल्ट करेगा उसके रिगार्डिंग देयर पेमेंट और रिगार्डिंग हिज पे. बैंकर विल नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर देयर लॉस. ओके, क्लियर है यहाँ तक सबको? अभी नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे नेक्स्ट सम फर्दर पॉइंट विच आर सो इम्पॉर्टेंट फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ योर बोर्ड एग्जाम. ओके, थैंक यू.